हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है किशोर विश्वास और आप देख रहे हैं केबी किचन। और आज हम बनाएंगे स्पाइसी एंड स्वीट चिकन रेसिपी। तो देर किस बात की, चलिए शुरू करते हैं। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए चाहिए एक मीडियम साइज का कटा हुआ प्याज, कटे हुए स्प्रिंग अनियन, गाजर कटे हुए, स्प्रिंग अनियन का वाइट पार्ट, लाल शिमला मिर्च, पीली शिमला मिर्च और बोनलेस चिकन। अब चिकन देखिए मैंने लंबे लंबे पीस में काट रखे हैं। अब चिकन पीसेस में हम डालेंगे 1.5 चम्मच कॉर्नफ्लावर, अब डालेंगे 1 चम्मच मैदा, 1 टीस्पून काली मिर्च, 1 टीस्पून लाल मिर्च पाउडर। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ये लीजिए अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब हम एक कढ़ाई में 5 से 7 बड़े चम्मच तेल डालेंगे। तेल जैसे ही गर्म हो जाए उसमें हम चिकन पीसेस डालना शुरू करेंगे। जैसे ही आपके सारे चिकन पीसेस डल जाएं आप उसको अच्छे से हिलाने लगे, नहीं तो वो आपस में चिपकना शुरू हो जाएंगे। और आपको जब तक इसको फ्राई करना है जब तक आपका इसमें से कच्चापन ना निकल जाए। ये लीजिए हमारे चिकन अब पक चुके हैं। अब हम इन्हें निकाल लेते हैं कटोरी में। जिस ऑयल में हमने चिकन पकाया था उसी ऑयल में हम प्याज डालेंगे। अब स्प्रिंग अनियन का वाइट पार्ट। अब थोड़ी देर हम इन्हें पका लेते हैं। अब हम गाजर डालेंगे इसमें। अब इसमें हम डालेंगे पीली वाली शिमला मिर्च, फिर डालेंगे लाल वाली शिमला मिर्च। अब इसको हम अच्छे से थोड़ी देर तक पकाएंगे, लगभग 2 से 3 मिनट। अब हम इसमें डालेंगे रेड चिली सॉस 1.5 चम्मच के आसपास। अब हम इसमें डालेंगे ग्रीन चिली सॉस 1 बड़ा चम्मच, 2 चम्मच शेजवान चटनी। ये ऑप्शनल है, लेकिन अगर आपके पास है तो डालिए, नहीं तो कोई बात नहीं। एक चम्मच डार्क सोया सॉस। अब इन्हें हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब हम इनमें डालेंगे हमारे चिकन पीसेस। अब हम इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेते हैं।
अब हम डालेंगे स्प्रिंग अनियंस। अब इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब हम डालेंगे 2 चम्मच टमाटो केचप। टमाटो केचप लास्ट में इसलिए डाल रहे हैं, नहीं तो ये अपना ऑयल रिलीज़ करने लग जाता है अगर आप इसको पहले डालेंगे तो। नमक आपको आखिर में डालना है। नमक अगर आप स्टार्टिंग में डालेंगे तो आपने जो इसमें सब्जियां डाली है वो सब गल जाएंगी। ये लीजिए, हमारा स्पाइसी एंड स्वीट चिकन बनके रेडी हो चुका है। अगर आपको यह रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। बेल आइकन के बटन को दबाना ना भूलें, उससे मेरी लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियोज़।